दोस्तों दुनिया के कुछ ऐसे जानवर जो आपकी होश उड़ा देंगे और लास्ट वाला देखने के बाद आप भी बोलोगे क्या बात है। नंबर 3 दोस्तों इस बकरी को देखो जो असम में पैदा हुई थी, लेकिन दोस्तों हैरान करने वाली बात तो ये है कि इसके पास सिर्फ एक ही आंख है, क्योंकि दोस्तों पैदा होते वक्त इसका दिमाग डेवलप नहीं हो पाया था। यार भाई ये देखने में कितनी अमेजिंग लग रही है, वाव। नंबर 2 दोस्तों आपने कुत्ते बहुत देखे होंगे, लेकिन जरा इस कुतिया को देखिए। 2007 में पैदा हुई इस कुतिया का नाम वेंडी है और दोस्तों किसी प्रॉब्लम के चलते इस कुतिया की बॉडी ऐसे मस्कुलर हो गई, जो देखने में कितना अमेजिंग लग रहा है। तो दोस्तों लास्ट वाला देखने से पहले अगर आप इंडिया से तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर दो। नंबर 1 दोस्तों आपने टिड्डा बहुत देखा होगा, लेकिन दोस्तों जरा इस पिंक कलर के टिड्डे को देखिए जो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। दोस्तों ये देखने में कितना क्यूट लग रहा है, वाओ यार।